अमोनिया और प्राइमरी सेकेंडरी टर्शियरी अमाइन को कंपेयर किया था इन बेसिसिटी एंड एनिलिन से अल्काइल अमाइन का बेसिसिटी कंपेयर कर रहे थे. कंपैरिजन ऑफ बेसिसिटी ऑफ अल्काइल अमाइन्स एंड एनिलिन. क्लियर? एनिलिन में क्या होता है? दिस इज एनिलिन. नाइट्रोजन हैज लोन पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन, सो वी कैन से दैट इट इज बेस. बट इन इट्स रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर इफ यू ड्रॉ, रेजोनेंस करेगा, ये इलेक्ट्रॉन पेयर यहां शिफ्ट हो जाते हैं, ये इलेक्ट्रॉन पेयर इधर शिफ्ट हो जाएंगे, यहां पे आएगा लोन पेयर और माइनस चार्ज, और नाइट्रोजन पे कौन सा चार्ज आएगा? प्लस. देन इन सेकेंड स्ट्रक्चर दिस इलेक्ट्रॉन पेयर फॉर्म बॉन्ड हियर एंड दिस बॉन्ड विल ब्रेक एन इलेक्ट्रॉन पेयर शिफ्ट ऑन कार्बन आइटम. सो इधर डबल बॉन्ड NH2 plus. Then in third resonating structure, this electron pair form bond here and lone pair shift to this carbon atom. Practice well resonating structures badavan. Okay? Alcohol, phenol, ether ba bhi aayega to resonating structures came banavan. Resonating structure jo bhi resonance show karta hai, resonating structures aapko banana hai so that you come to know whether electron density increase on ortho and para or meta. Bahut sari cheeze 11th standard mein bhi aayi thi. Clear? So resonance is important for comparing basic character and many things. And then again in the resonating structure, this pair form bond here and this bond break and electron pair shift on the nitrogen atom. Our structure bani jaise. Now in these resonating structures of aniline, this is aniline. In the resonating structures of aniline, we can see that electron density on nitrogen decreases. यहाँ से electron pair ring में shift हो रहे due to resonance. और nitrogen पे कौन सा charge दिख रहा है? Positive charge. So if there is positive charge on nitrogen atom, then how it can be a base? Ammonia, alkyl amines or aniline, they are base because they have lone pair of electron on nitrogen, because they can donate their electron pair, because they can accept proton, they are stronger base. But we can see in the resonating structures of aniline, nitrogen carries positive charge. In most of the structure it has positive charge. Where the electron pair gone? In the ring. So when electron pair is not present on nitrogen, how it could be a base? So basic character of amine compounds mein, basic character of aniline is less compared to alkyl amine. So proton accepting tendency kiski zyada hai? Alkyl amines ki. So alkyl amines, methyl amine ya propyl amine jo bhi, alkyl amines are stronger base than aniline. एक बात तय, because proton accepting tendency aniline का कम है, alkyl amine का ज्यादा. Because in aniline nitrogen is having positive charge due to resonance, so it will not accept proton. Proton क्यों कोई accept करेगा? अगर उसको कहीं पे इलेक्ट्रॉन पेयर दिख रहा होगा, जैसे अल्काइल अमाइन में इलेक्ट्रॉन पेयर दिखता है, तो प्रोटोन इस पे अटैक करेगा, इसकी तरफ अट्रैक्ट होगा. अब बेचारे एनिलिन में तो नाइट्रोजन पे पॉजिटिव चार्ज है, वहां तो इलेक्ट्रॉन पेयर दिख ही नहीं रहा, तो प्रोटोन एक्सेप्टिंग टेंडेंसी कम हो जाती है. क्लियर? सेकेंड फैक्टर वी कैन सी फॉर बेसिक कैरेक्टर ऑफ अल्काइल अमाइन और एनी कंपाउंड इज जो कैटायन बनता है after accepting proton, जो भी cation बनता है, that cation how much stable? तो alkyl amine जब
प्रोटॉन एक्सेप्ट करेगा तो कौन सा कैटायन मिलेगा, और एनिलिन जब प्रोटॉन एक्सेप्ट करेगा तो कौन सा कैटायन मिलेगा, एंड विच कैटायन इज मोर स्टेबल. तो दिस इज अल्काइलामाइन. व्हेन इट एक्सेप्ट प्रोटॉन इट फॉर्म दिस कैटायन. ओके, एंड एनिलिन व्हेन एक्सेप्ट प्रोटॉन it form anilinium cation. kya banega? anilinium cation. kisko bolte hain? alkyl cation. aur isko bolenge anilinium cation. ab ye check karna hai ki kaun sa cation zyada stable hai. ye to check kar liya ki proton accept karne ki tendency kiski zyada hai. to humne dekha ki प्रोटोन एक्सेप्टिंग टेंडेंसी इज मोर ऑफ अल्काइलामाइन कंपेयर टू एनिलिन. तो एक एग्जाम में तो ये फेल हुआ, मतलब ये कम बेसिक हुआ उससे. अब देखते हैं इस वाले एग्जाम में कौन पास होता है या कौन आगे निकलता है, कंपेयर करो. तो अल्काइलामाइन और एनिलिनियम आयन में अल्काइलामाइन ज्यादा स्टेबल होगा. वॉट इज द रीजन? बिकॉज इन अल्काइल कैटायन आर ग्रुप इज इलेक्ट्रॉन रिलीजिंग ग्रुप. आर NH3 plus में ये जो R ग्रुप है that is electron releasing group. तो due to its plus I effect, positive charge dislocate होगा. और जितना ज्यादा positive charge dislocate होगा उतना stable होगा. इसमें क्या है, ये anilinium cation में इसके सिर्फ दो resonating structures बनते हैं. anilinium cation जो है it has just two resonating structure, only this one and this two. anilinium cation jo hai wo kam stable hai, usse zyada to anilin zyada stable hai. so as anilinium cation has only two resonating structure, its stability is less. and alkyl jo cation hai, alkyl cation mein r group electron releasing hai, aur electron releasing group पॉजिटिव चार्ज को स्टेबलाइज करते हैं. तो कैटायन का स्टेबिलिटी देखें तो भी अल्काइलामाइन विनर हो गया. तो प्रोटोन एक्सेप्टिंग टेंडेंसी ऑफ अल्काइलामाइन इज मोर एज वेल एज द अल्काइल कैटायन फॉर्म इज आल्सो मोर स्टेबल एंड हेंस अल्काइलामाइन्स आर स्ट्रॉन्गर बेस देन एनिलिन. अल्काइलामाइन्स आर स्ट्रॉन्गर बेस देन एनिलिन. क्लियर? तो सबसे ज्यादा स्ट्रॉन्गर बेस कौन हुआ? टर्शरी. आफ्टर टर्शरी सेकेंडरी, आफ्टर सेकेंडरी प्राइमरी, और उसके बाद कौन आएगा? आपका एनिलिन. सो ऑलवेज एनिलिन इज वीकर बेस कंपेयर टू अल्काइलामाइन्स. सो 3 degree, आफ्टर दैट 2 degree, आफ्टर दैट 1 degree, एंड देन C6H5NH2. व्हाट इज C6H5NH2? एनिलिन. तो एनिलिन अल्काइलामाइन की कंपैरिजन में वीक बेस होता है, ये आप याद रखोगे. चार ऑप्शन दिए हैं, चार ऑप्शन में से 3 एलिफैटिक है और 1 एरोमेटिक है, तो एरोमेटिक विल बी लेस बेसिक कंपेयर टू एलिफैटिक अमाइन. क्लियर? चलिए हवे सेकंड केमिकल रिएक्शन, अल्काइलेशन. सेकेंड केमिकल रिएक्शन अल्काइलेशन. जैसे अपन ने अमोनोलिसिस पढ़ा था ना, वैसे अल्काइलेशन वेरी इंपॉर्टेंट रिएक्शन ऑफ एनिलिन. अल्काइलेशन, अल्काइल ग्रुप विल इंट्रोड्यूस इन एनिलिन. हाइड्रोजन हटेगा, उसकी जगह पे अल्काइल ग्रुप इंट्रोड्यूस होगा. देखिए रिएक्शन नंबर 1, एनिलिन कंबाइन्स विद मिथाइल आयोडाइड. मिथाइल क्लोराइड वी कैन टेक, मिथाइल ब्रोमाइड वी कैन टेक, है ना? फास्ट कौन रिएक्शन करेगा? मिथाइल आयोडाइड, बिकॉज आई इज बिटर लिविंग ग्रुप, दैट्स व्हाई. सो मिथाइल आयोडाइड रिएक्ट विथ एनिलिन. यहां से एक एच रिलीज होगा, एच आई फॉर्म होगा, एंड द प्रोडक्ट फॉर्म विल बी सेकेंडरी अमाइन, दैट इज एन एच
CH3. क्या नाम होगा इसका? N methyl anilate. One more methyl iodide when added. एक और H है यहाँ से, तो ये H और I निकल जाएगा बाहर, क्या बनेगा? NN dimethyl anilate. N N2 methyl. So its name will be NN dimethyl anilate. Two-step conversion. Many times it was asked. And remember also how to convert aniline to NN dimethyl aniline. So first aniline is treated with methyl iodide, we get N methyl aniline. Further, when it is treated with another molecule of methyl iodide, we get NN dimethyl aniline. Aniline is primary amine. N methyl aniline 2 degree, और उसके बाद 3 degree amine. इसी तरह इथाइल से भी react करा सकते हैं. And we can change here also, जैसे यहाँ पे अपन aniline लिया, है ना? First it is treated with methyl iodide. This one H and one I will be removed. Okay, we get N-methyl aniline. NH-CH3. This is N-methyl aniline. Now we can add ethyl iodide also. C2H5I. Again this H and this I will be removed. We get HI. And tertiary amine octane. This may ek taraf methyl hoga aur ek taraf ethyl. अब क्या नाम होगा इसका? N methyl aniline. This is called alkylation because hydrogen is replaced by alkyl group. Hydrogen हट रहा है, उसकी जगह पे alkyl group introduce हो रहा है. क्या reaction का नाम? Alkylation. आप होमवर्क में करेंगे एनिलिन की रिएक्शन विथ 2 moles ऑफ इथाइल आयोडाइड. रिएक्शन ऑफ एनिलिन विथ 2 moles ऑफ इथाइल आयोडाइड. सेकंड आप करोगे होमवर्क में रिएक्शन ऑफ एनिलिन विथ 1 mole मिथाइल आयोडाइड एंड 1 mole आइसोप्रोपाइल आयोडाइड. 1 mole आइसोप्रोपाइल आयोडाइड. 2 homework आपको करना है. Both the reaction starting with aniline. First you have to add methyl iodide and then you have to add propyl, isopropyl iodide. And in first case, dono time, we have to react ethyl iodide. Tell me tomorrow, what are the products obtained? इसी तरीके से practice करना है हमको, है ना? जितनी ज्यादा practice करेंगे, organic में नाम लिखेंगे, उतना हमको ज्यादा समझ आएगा. Practice इसमें चाहिए. सब समझ में सबको आ जाता है, बट द पर्सन हु इज प्रैक्टिसिंग वेल इज 4 mark. ना जो વધારે પ્રેક્ટિસ કરે ઓર્ગેનિક માં, મેથ્સ માં, પછી ન્યુમેરિકલ્સ માં, એમાં પ્રેક્ટિસ ને જો નંબર્સ ચેન્જ કરી કરીને પ્રેક્ટિસ કરવાનું, ધેટ્સ ઈટ. એકવાર ટીચરે શીખવાડી દીધું અલ્કાઇલેશન શું છે, યુ કેન ચેન્જ અલ્કાઇલ ગ્રુપ. જેસે અલ્કાઇલ ગ્રુપ ચેન્જ કરોગે પ્રોડક્ટ અલગ બનેગા, પ્રોડક્ટ અલગ બનેગા, ફટાફટ ઉસકા નામ લખીએ તો નોમેનક્લેચર કા પ્રેક્ટિસ હોગા, પ્રોડક્ટ લખને કા પ્રેક્ટિસ હોગા. घर पे बैठ के आराम से बैठ के हाफ एन आवर डेली आपको प्रैक्टिस करना है. ओके, नेक्स्ट रिएक्शन ऑफ एनिलिन इज असाइलेशन. 3 marks के लिए पूछा गया था, आई थिंक लास्ट ईयर और लास्ट टू लास्ट ईयर. असाइलेशन वेरी इंपॉर्टेंट रिएक्शन. असाइलेशन ऑफ एनिलिन. Acylation of aniline. Acyl ग्रुप का मतलब होता है COCH3 ग्रुप. Acyl means COCH3. तो acylation of aniline से acyl products मिलेंगे. Hydrogen is replaced by acyl group. That is called acylation reaction. Aliphatic और aromatic दोनों type के amines ये reaction देते हैं, उसका नाम है acylation. Both alkyl this aromatic and aliphatic, primary and secondary amine reacts. Tertiary amine do not give this reaction. तो अगर option पूछना हो, multiple choice, है ना, कि which of the following will give acylation reaction या
which of the following will not give acylation reaction? So keep in mind, tertiary amine won't give acylation reaction. Ek option primary hai, dusra secondary hai, teesra bhi primary hai, chautha tertiary hai. So which answer is correct? Tertiary amine. So keep in mind, tertiary amine do not give acylation reaction. Kyun nahi dete? वो अभी अपन रिएक्शन पढ़ेंगे तो आपको ऑटोमेटिकली समझ आ जाएगा कि 3 डिग्री अमाइन विल नॉट गिव एसाइलेशन रिएक्शन. सेकंड थिंग, एसिड क्लोराइड्स, एनहाइड्राइड्स और एस्टर एसाइलेशन करने के लिए 3 कंपाउंड्स यूज कर सकते हैं. नंबर 1 एसिड क्लोराइड, एसिड क्लोराइड दैट इज RCOCl, और वी कैन यूज एसिड एनहाइड्राइड, acid anhydride that is RCO whole twice, or we can use ester. Ester usme bhi RC double bond over hota hai, RCO. We need RCO. What is this RCO group known as? RCO is called acyl group. So acid chloride you can take for acylation, acid anhydride or ester. Out of 3, any one can be select for acylation reaction. Clear? Third thing, it is a type of nucleophilic substitution reaction. कौन से type की reaction है ये? Nucleophilic substitution reaction. This reaction is known as acylation. So how to define acylation reaction? Because whenever they will ask to write the note, note लखो, तो note में आपने लैंग्वेज भी लिखनी पड़े, डिफाइन भी करनी पड़े. हाउ टू डिफाइन एसाइलेशन रिएक्शन? एसाइलेशन इज द रिएक्शन इन विच प्राइमरी एंड सेकेंडरी अमाइन, एलिफेटिक और एरोमेटिक, कंबाइंस विद एसिड क्लोराइड और एसिड एनहाइड्राइड और एस्टर्स टू गिव्स असाइल प्रोडक्ट. द रिएक्शन इज नोन एज असाइलेशन रिएक्शन. क्लियर? और किस टाइप की रिएक्शन है? इट इज न्यूक्लियोफिलिक सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन. इसमें NH2 का हाइड्रोजन रिप्लेस होता है और उसकी जगह पे असाइल ग्रुप इंट्रोड्यूस हो जाएगा. देखो रिएक्शन लिखेंगे तो समझ आएगा. अब सेकंड थिंग, दिस रिएक्शन इज कैरीड आउट इन प्रेजेंस ऑफ बेस स्ट्रॉन्गर देन अमाइन दैट इज पिरिडीन. अमाइन से ज्यादा स्ट्रॉन्गर बेस है पिरिडीन, उसकी प्रेजेंस में रिएक्शन होता है. पिरिडीन दिस इज कॉल्ड पिरिडीन. दिस पिरिडीन की प्रेजेंस में रिएक्शन होता है. चार चीजें याद रखनी. फर्स्ट, इट इज अ टाइप ऑफ न्यूक्लियोफिलिक सब्स्टिट्यूशन. रिएक्शन कैरिड आउट इन प्रेजेंस ऑफ पिरिडीन. व्हाई ओनली पिरिडीन सिलेक्टेड? बिकॉज इट इज अ स्ट्रॉन्गर बेस देन अमाइन कंपाउंड्स. थर्ड, आउट ऑफ दीज 3 रिएजेंट्स एनी वन कैन बी यूज्ड. एंड द फोर्थ थिंग, टर्शियरी अमाइन्स विल नॉट गिव असाइलेशन रिएक्शन. क्लियर? अब लिखते हैं रिएक्शन इथेन अमाइन की एसिड क्लोराइड के साथ. पहले मैकेनिज्म समझ लेते हैं, हर बार फिर मैकेनिज्म लिखना नहीं पड़ेगा, सिर्फ आपको रिएक्शन लिखना पड़ेगा. ओके, इथेन अमाइन प्लस एसिड क्लोराइड C2H5NH2, दिस इज इथेन अमाइन. ओपन अप करके लिखा है, बाकी C2H5NH2 है. इट इज इथेन अमाइन. It is treated with acetyl chloride, CH3, C double bond O and Cl. Mechanism explain करना है तो थोड़ा structural formula जैसा लिखना पड़ेगा, है ना? आप अगर इकट्ठा करके CH3 COCl लिख दोगे तो समझ भी नहीं आएगा कैसे कौन सा reactant add हुआ है. तो CH3 COCl when combines with this in presence of base, how the reaction takes place? Base की presence में reaction होता है. यहाँ पे lone pair, है ना? ये लोन पेयर इस कार्बन से कंबाइन होगा, ये ऑक्सीजन इलेक्ट्रॉन पेयर ले जाएगा और ये यहाँ पे बॉन्ड बनाएगा. अगर ऑक्सीजन CO बॉन्ड के इलेक्ट्रॉन अपने साथ ले जाएगा तो कार्बन हो जाएगा पॉजिटिव, और अगर कार्बन पॉजिटिव हो जाएगा तो कार्बन कहाँ अटैक करेगा? बिकॉज नाइट्रोजन हैज अ लोन पेयर, तो वो उस साइड अट्रैक होगा. क्लियर? क्या बनेगा? दिस इज C2H5 NH, this H, ये C combine हुआ, O electron pair हो ले गया, इसलिए minus, यहाँ पे Cl, यहाँ पे CH3, ऐसे combine हो जाए. Okay, this is the product form.
अब इसमें रीअरेंजमेंट होगा, HCl बाहर निकलेगा और प्रोडक्ट बन जाएगा C2H5NH, C डबल बॉन्ड O CH3, C2H5NH, C डबल बॉन्ड O CH3। कैसे होगा? वापस ये इलेक्ट्रॉन पेयर यहाँ पे बॉन्ड बनाएंगे, ये अपने लोन पे ले जाएगा, ये इलेक्ट्रॉन पेयर नाइट्रोजन को देखे और H प्लस की फॉर्म में निकल जाएगा। ये H प्लस की फॉर्म में निकलेगा, ये Cl माइनस की फॉर्म में निकलेगा, HCl बाय प्रोडक्ट, बराबर। यहाँ बैठे हैं डबल बॉन्ड फॉर्म की वजह से, उसके बाद में N इथाइल इथेनामाइड, क्या बोलेंगे, N इथाइल इथेनामाइड, इथेनामाइड, N इथाइल इथेनामाइड और HCl बाय प्रोडक्ट आ जाएगा। और HCl को रिमूव करने के लिए ही पिरिडीन का यूज कर रहे हैं, ये एक्चुअली रिवर्सिबल रिएक्शन होता है और HCl एसिड है तो उसको रिमूव करने के लिए क्या लेना पड़ेगा, बेस। तो HCl इज यूज्ड टू रिमूव बेस, सॉरी टू रिमूव एसिड, वी आर यूजिंग बेस सो दैट द इक्विलिब्रियम विल शिफ्ट इन द फॉरवर्ड डायरेक्शन, अदरवाइज दिस इज रिवर्सिबल सो रिएक्शन कैन मूव इन बैकवर्ड डायरेक्शन। तो इन्हें फॉरवर्ड ले जावा माटे शू करवू पड़े, बेस नी प्रेजेंस, क्यों बेस होवू जोईए, आना करता स्ट्रॉन्गर, अदरवाइज आ HCl साथे भेगो थई जशे, એટલે અમાઇન જે તમે લ્યો છો ને એના કરતા સ્ટ્રોંગર બેઝ લેવો પડે, એન્ડ ધેટ ઇઝ પિરિડીન. ધીસ ઇઝ અ ટાઈપ ઓફ ન્યુક્લિયોફિલિક સબસ્ટિટ્યુશન રિએક્શન. ક્લિયર? કેસે કિયા? પહેલે યે ઇલેક્ટ્રોન પેર ઓક્સિજન લે ગયા, કાર્બન ને ઇસકે સાથ બોન્ડ બનાયા, ફિર વાપસ ઓક્સિજન કા ઇલેક્ટ્રોન ઇધર ક્લોરિન લે ગયા ઓર હાઇડ્રોજન પ્લસ ફોર્મ મે બહાર. અબ ઇસકો વન સ્ટેપ મે કેસે લિખ સકતે હૈ, દેખિયે હાઉ ટુ રાઇટ ધીસ રિએક્શન ઇન વન સ્ટેપ. It is C2H5NH2, okay, ethanamine plus CH3COCl. कैसे लिखेंगे? Base की presence, pyridine लिखो ऊपर. यहाँ से क्या है? चलिए यहाँ से Cl remove करते हैं. क्या बन जाएगा? CH3CONH C6H C2H5. तो इसका नाम होगा N ethyl ethanamide. And HCl is the molecule. So replacement of CH3CO group by H, actually यहाँ से CH3CO group यहाँ पे add हो रहा है, actually तो लिखते हैं ऐसे CH3CONH CH5, N ethyl ethanamide. Clear? Next reaction देखो secondary amine के साथ N ethyl ethanamide, ये 1 degree amine, C2H5 NH C2H5, CH3COCl का रिएक्शन इन प्रेजेंस ऑफ बेस H और ये Cl बाहर निकल जाएगा, क्या बचेगा, CH3CO, इसको ऐसे भी लिख सकते हैं C डबल बॉन्ड N, बची C2H5 है ना, C2H5 नाम का से NN डाइमिथाइल इथेनामाइड, NN डाइमिथाइल हाइड्रोजन ही नहीं होता, सपोज ये ले पर C2H5N, यहाँ भी C2H5, यहाँ भी C2H5, है ना, अब यहाँ पे तो है ही नहीं हाइड्रोजन जो रिप्लेस करे Cl को, ये रिएक्शन नहीं होता है। तो 1 degree amine can give, 2 degree give, but 3 degree amine won't give this reaction. Why it won't give? Because in 3 degree amine hydrogen is not present. Hydrogen है ही नहीं जो replace हो सके, इसलिए tertiary amine reactions नहीं देते हैं. Okay? चलिए वापस लिखो methane amine और acetic anhydride की reaction. Instead of acetyl chloride we can use acetic anhydride. अब की बार मीथेनामाइन के साथ रिएक्शन, दैट इज आल्सो कॉल्ड असाइलेज. मीथेनामाइन प्लस एसिटिक एनहाइड्राइड,
CH3NH2 plus CH3 C double bond O, C double bond O, CH3. Base to presence, that is pyridine. क्या नाम इसका? पिरिडीन. और रिएक्शन रिवर्सिबल होता है, इसीलिए हम बेस का यूज कर रहे हैं. तो क्या होगा? रिएक्शन विल मूव इन बैकवर्ड डायरेक्शन. नाउ हाउ दे विल रिएक्ट? दिस एच इज रिप्लेस बाय दिस ग्रुप. यह एच इसके साथ कंबाइन होगा, क्या बाय प्रोडक्ट बन जाएगा? सी एच थ्री सी डबल ओ एच एसिटिक एसिड बाय प्रोडक्ट. एंड व्हाट वाज द मेन प्रोडक्ट? सी एच थ्री एन एच देन C double bond O CH3. जहां से बॉन्ड टूटता है वहीं से ऐड करना है. क्या नाम होगा? N methyl ethane amide. Why ethane amide? 2 carbon atom. N methyl ethane amide. Acylation reaction. अब आपको होमवर्क में करना है कुछ acylation. कौन से करोगे देखिए. Aniline plus CH3COCl. What are the product? Then propylamine or propanamine plus CH3COCl. Or we can use dimethylamine with CH3COCl. थ्री. और पहले जो दो दी थी वो होमवर्क कीजिएगा. आप इतना प्रैक्टिस करोगे तो आपको ये क्लियर हो जाएगा व्हाट इज असाइलेशन, हाउ हाइड्रोजन गेट रिप्लेस बाय दिस. एंड फोर्थ थिंग फॉर एमसीक्यू यू हैव टू रिमेंबर दैट इज इट इज अ टाइप ऑफ न्यूक्लियोफिलिक सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन. सेकेंडली फॉर असाइलेशन वी नीड आइदर एसिटिल